हेलो बच्चों, आज हम करेंगे डबल ओ साउंड वर्ड। मैंने आपको सिंगल ओ में उसका फोनिक साउंड बताया था ना, ओ की आवाज़ आती है। और बेटा अगर डबल ओ तो वो तो उनका फोनिक साउंड है उ और ऊ। कुछ वर्ड हैं जिनमें हम पढ़ने में उ की आवाज़ निकालेंगे और कुछ वर्ड है जिनको हम बोलने में ऊ की आवाज़ निकालेंगे। बट आए कि सेम ही वर्ड बेटा, सेम डबल ओ ही आएगा, लेकिन बोलने में कुछ वर्ड ऊ की आवाज़ करेंगे और कुछ वर्ड ऊ की आवाज़ करेंगे। जैसे ये देखो लिखा है बुक, तो इसका साउंड है ब उ क, बुक। और ये वर्ड है स प ऊन, स्पून। ठीक है बेटा, इन वर्ड्स को हमने छोटे ऊ की मात्रा की जैसे बोलना है उ, और इनको ऊ की आवाज़ में, जैसे प उ ल, पुल। र ऊट, रूट। क उ क, कुक। र ऊम, रूम। ल उ क, लुक। म ऊन, मून। ह उ क, हुक। व ऊल, वूल। देखा बेटा, इसमें कुछ छोटा साउंड आ रहा है और इसमें कुछ लंबा साउंड आ रहा है। तो बट लिखना आपने सेम ही है, बट बोलने में आपने इसको छोटे ऊ की आवाज़ में बोलना है उ, और इन वर्ड्स को ऊ की आवाज़ में बोलना है। ओके बेटा।